नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर के केसरिधारी आप सभी को यूके होम्यो क्लिनिक यूट्यूब चैनल होम्योपैथिक मेडिसिन में बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज बताएंगे आप सभी को एक बेस्ट कंपनी के आर इंडो जर्मन की कफ सिरप के बारे में। तो दोस्तों, के आर इंडो जर्मन की जस्ट कफ सिरप हर प्रकार की खांसी की अति उत्तम एवं जुखाम खांसी में तुरंत राहत देने वाली, श्वास नली की सूजन, काली खांसी, दमा एवं पुराना नज़ला के लिए उत्तम औषधि है। कुकुर खांसी, खांसी गले की सूजन पैदा करने वाली खांसी या सूखी एवं बलगम खांसी में बहुत ही अच्छी और इफेक्टेड कफ सिरप है। तो दोस्तों, अगर इस तरह की समस्या अगर किसी को है तो इस सिरप को 2-2 ढक्कन दिन में 3 बार हल्का गुनगुना पानी में डालकर पीने से हमारी ये समस्याएं बहुत जल्द ही ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों, इस सिरप को आप अपने क्षेत्र के होम्यो हॉल पर जाकर इस सिरप को प्राप्त कर सकते हैं और इस सिरप को प्राप्त करके उपयोग करने से आपकी यह ऐसी समस्याएं हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों, अगर आप मेरे YouTube चैनल पर पहली बार हैं तो मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें और लाइक शेयर भी कर दें।